सुमित जी आपका कॉल आया है। प्लीज मिस्टर सुमित अपना कॉल उठा लीजिए वरना आपका कॉल कट जाएगा। मिस्टर सुमित बॉस आपको कोई दिल से याद कर रहे हैं। प्लीज अपना थोड़ा सा वक्त निकाल कर कॉल उठा लीजिए वरना आपका कॉल कट जाएगा। मिस्टर सुमित प्लीज पिक अप द कॉल। सुमित जी आप अपना फोन कहाँ पे रख दिए हैं? प्लीज अपना कॉल जल्द से जल्द उठा लीजिए वरना आपका कॉल कट जाएगा। मिस्टर सुमित प्लीज पिक अप द